نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا حظما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة طه کی آیت نمبر 111 تا 115 ارشاد فرمایا وعنت الوجوہ قیامت کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اس دن چہرے پست اور ذلیل ہو جائیں گے آج دنیا میں بڑے بڑے سرکش اور متکبر لوگ موجود ہیں مگر قیامت کے دن جب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیشی ہوگی تو ان کے چہرے ذلت کے مارے جھکے ہوئے ہوں گے کیونکہ انسان پر جب خوشی آئے یا کوئی غم آئے تو اس کا اثر چہرے سے ہی ظاہر ہوتا ہے تو جن لوگوں کے چہرے اس دنیا میں سرکشی اور تکبر کی وجہ سے کھلے ہوئے معلوم ہوتے تھے وہ چہرے قیامت کے دن کمزور ذلیل اور پست ہو جائیں گے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو لوگ دنیا میں تکبر کرتے ہیں انہیں قیامت والے دن چیونٹیوں کی سی حالت میں اٹھایا جائے گا اور ان کے چہروں پر ذلت و رسوائی چھائی ہوئی ہوگی تکبر روحانی بیماریوں میں سے بدترین قسم کی بیماری ہے جو بہت سے لوگوں میں پائی جاتی ہے کسی کے پاس مال زیادہ آیا تو وہ تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے علم زیادہ مل گیا تو پھر بھی ذرا ذرا سی بات پر اپنی اکڑ دکھاتا ہے تکبر دکھاتا ہے اور پھر سیدھے طریقے سے بات کرنے کی بجائے متکبرانہ انداز میں گفتگو کرنے لگتا ہے فرمایا کہ اس غرور و تکبر کا نتیجہ قیامت والے دن ظاہر ہوگا اللہ رب العزت قرآن حکیم میں فرماتی ہیں سورۃ بنی اسرائیل میں ہے کہ انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ تمہارا سر پہاڑوں کی بلندیوں تک پہنچ سکتا ہے بلکہ تم وہی 5-6 فٹ کے آدمی ہی رہو گے غرور اور تکبر ابلیس کی صفت ہے شیطان کی صفت ہے اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے اے ایمان والو ایک دوسرے کے سامنے سرکشی نہ کیا کرو تکبر اور غرور نہ کیا کرو بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ تواضع کے ساتھ پیش آؤ تکبر ایک ایسا خطرناک مرض ہے کہ جس کے اندر یہ آ جاتا ہے تو پھر انسان پہلے تو بندوں کے سامنے انسانوں کے سامنے اس کا اظہار کرتا ہے اور پھر جب اس میں مزید آگے بڑھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی تکبر کرنے لگتا ہے اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے بڑا سمجھنے لگتا ہے اور اللہ رب العزت کے حکم کی تعمیل میں بھی اکڑ دکھانے لگتا ہے اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایسا شخص بالآخر ذلیل و رسوا ہو کر رہتا ہے تو فرمایا کہ قیامت والے دن ساری اکڑ نکل جائے گی اور جس طرح اس دن متکبرین کی آوازیں پست ہو جائیں گی اسی طرح ان کے چہرے بھی ذلیل و خوار ہو جائیں گے فرمایا چہروں کی یہ پستگی اور یہ ذلت اس ذات کے سامنے ہوگی للحی القیوم جو زندہ اور قائم ہے حی سے مراد وہ ذات ہے جو خود زندہ ہے اور دوسروں کو زندگی بخشنے والی ہے زندگی حیات اللہ رب العزت کی ذاتی صفت ہے یہ صفت کسی سے لی ہوئی نہیں ہے جبکہ پوری مخلوق کی زندگی اللہ رب العزت کی عطا کردہ ہے اور جب اللہ تعالیٰ یہ صفت اپنی کسی مخلوق سے چھین لیتا ہے تو پھر اس مخلوق پر موت طاری ہو جاتی ہے اور یہ زندگی اللہ رب العزت نے ہی عطا فرمائی ہے انسان ہوں یا جن ہوں فرشتے ہوں
या चरिंदे परिंदे और नबातात सबको जिंदगी देने वाले अल्लाह रब्बुल इज्जत हैं, और फिर इनमें से हर एक की जिंदगी को जवाल है, बका किसी को नहीं, जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात लाजवाल है, और यही हय का माना है। इसी तरह कयूम उस ज़ात खुदाबंदी की सिफत है जो खुद कायम है और दूसरी मखलूक को कायम किया हुआ है। अल्लाह ताला दूसरों का सहारा है मगर अल्लाह को किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है। तो फरमाया कि ऐसी ज़ात के सामने क़यामत वाले दिन दुनिया में तकब्बुर करने वालों के चेहरे पस्त और ज़लील होंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इन्हीं सिफात के साथ विर्द भी बताया है, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ऐ जिंदा और कायम और दायम परवरदिगार, मैं आपकी रहमत का सवाली हूँ, अपनी रहमत को हमेशा मेरे शामिल हाल रखना। चेहरों का जिक्र करने के बाद फरमाया वक़द ख़ाब मन हमला ज़ुल्मा, और तहकीक वो नाकाम हुआ जिसने जुल्म का बोझ उठाया। यहाँ पर जुल्म से मुराद कुफर और शिर्क है। इसके बाद मासियत का नंबर आता है यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी। तो जिसने कुफर शिर्क और मासियत का बोझ उठा लिया वो यकीनन नाकाम हो गया। क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसे कामयाबी हासिल नहीं हो सकती। अल्लाह तबारक व तआला ने शिर्क के मुतअल्लिक़ इरशाद फरमाया सूरत लुक़मान में, इन्नश शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। इसी तरह कुफर के मुतअल्लिक़ भी फरमाया सूरत बकरा में, वल काफिरून हुमुल ज़ालिमून, के कुफर करने वाले ज़ालिम हैं। और सूरत आल इमरान की आयत नंबर 135 में इरशाद फरमाया, वल्लज़ीन इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम, जिन्होंने बेहयाई की बात की या अपनी जानों पर जुल्म किया। फरमाती हैं कि यहाँ भी जुल्म से मुराद कुफर शिर्क और बदअकीदगी है। तो जिसने क़यामत वाले दिन जुल्म का बोझ उठाया वो नाकाम हो जाएगा, और इसके मुकाबले में वमन यअमल मिनस सालिहात, जिसने अमल किया नेकियों में से यानी अच्छे आमाल अंजाम दिए। हर अच्छा अमल वो है जिसे शरीयत मुतहरा ने अच्छा करार दिया है और अक्ल सलीम भी उसको अच्छाई की नज़र से ही देखती है। मिसाल के तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करना ये एक नेक काम है जिसे अकल भी मानती है। इस तरह मखलूक के हुकूक को अदा करना नेक आमाल में से है जिसे शरीयत ज़रूरी करार देती है और अकल भी इस बात को तस्लीम करती है। तो फरमाया कि जिस शख्स ने नेक आमाल किए वह हुआ मुमिन, बशर्त यह कि वो मुमिन हो। नेकी की कबूलियत के लिए ईमान शर्त है, ईमान के बगैर किसी नेकी का कोई एतबार नहीं। इनका इंसान का अकीदा दुरुस्त और सही होना चाहिए, कुफर शिर्क निफाक से पाक होना चाहिए, तब उसके किए हुए अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल होंगे, वरना रायगां चले जाएंगे। हदीस शरीफ में आता है कि हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया, हुजूर अब्दुल्ला बिन जदान मक्का के सरदारों में से था और बहुत बड़ा सखी आदमी था। वो एक एक मजलिस में 100-100 ऊँट बख्श दिया करता था, तो क्या ऐसे शख्स की सखावत उसके लिए मुफीद साबित होगी? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन उसकी ये नेकी उसके लिए कुछ फ़ायदेमंद न होगी, क्योंकि इन्नहु लम यकुल रब्बिग़फिरली ख़तीअती यौमद्दीन, उसने ज़िंदगी में एक दिन भी अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी नहीं मांगी। उसका क़यामत के दिन पर यकीन ही नहीं था, जबकि तौहीद, रिसालत, फरिश्ते, आसमानी किताबें और इस तरह क़यामत के दिन पर ईमान लाना ये ईमान के अज्ज़ा में से है। चूँकि उसका ईमान ही नहीं है लिहाजा उसकी सखावत जैसी नेकी का भी कोई एतबार नहीं होगा और उसे इसका कुछ फ़ायदा नहीं होगा। सूरत अंबिया में इरशाद फरमाया, फ़मन यअमल मिनस सालिहाति वहुवा मुमिनुन फला कुफ्रान लिसअयिह, जो कोई नेक काम करता है बशर्त ये कि वो मोमिन हो तो उसके अमल की नाकदरी नहीं की जाएगी।
तो नेकी की कबूलियत के लिए बुनियाद जो है वो अकीदा है, उसके बाद फिर अमल है, फिर अखलाक है, फिर नियत है। यही वजह है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम सबसे पहले लोगों के अकीदे की इसलाह करते हैं, क्योंकि आगे नेकी की बुनियाद इसी पर मौकूफ है। तो फरमाया जिसने नेक अमल किया बशर्त ये कि वो मोमिन हो, फला यखाफ जुल्मा, वो शख्स जुल्म का खौफ नहीं खाएगा, वला हजमा, और न उसे नुकसान का डर होगा। जिसने बुनियादी तौर पर अपने ईमान को दुरुस्त कर लिया और फिर नेक अमाल भी किए तो उसके साथ कोई ज्यादती या नाइंसाफी नहीं होगी, न उसकी किसी नेकी को जाया किया जाएगा और न ही कोई नाकर्दा गुनाह उसके सर पर डाला जाएगा। वो हर किस्म की ज्यादती और नुकसान से महफूज रहेगा। फरमाया वकज़ालिका अंज़लनाहु कुरआनन अरबिया, और इसी तरह हमने कुरान मजीद को अरबी जबान में नाजिल किया है, यानी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और आपसे पहले लोगों के वाकयात को बयान करने के लिए हमने कुरान करीम को अरबी जबान में उतारा है। इसके जरिए न सिर्फ सबका वाकयात की निशानदेही होती है बल्कि आने वाले वाकयात की जरूरी झलक भी पेश की जाती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम को अरबी जबान में नाजिल फरमा कर इस जबान को भी फजीलत बख्शी है। कुरान का माना ही ऐसी किताब है जो सबसे ज्यादा पढ़ी जाए। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक की तिलावत की बार बार तलकीन फरमाई है। सूरत मुज़म्मिल में इरशाद फरमाया फ़क़्रऊ मा तयस्सर मिनल कुरआन, जितना मुमकिन हो इस कुरान को पढ़ो, नमाज में पढ़ो, इसके अलावा तिलावत करो, ये बड़ी बाबरकत किताब है। और इसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अरबी जबान में नाजिल फरमाया है। कुरान करीम को अरबी जबान में ही पढ़ने से हक की तिलावत अदा होगा। यही वजह है कि नमाज को सिर्फ अरबी जबान में ही अदा किया जाता है, गैर जबान में नमाज अदा नहीं की जा सकती, क्योंकि नमाज में कुरान को बुनियादी हैसियत हासिल है और कुरान करीम अरबी जबान में है। तो फरमाया वसर्रफना फीही मिनल वईद, और हमने फेर फेर कर इसमें डराने वाली और तंबीह वाली बातें बयान की हैं, और इससे मकसूद ये है लअल्लहुम यत्तकून, ताकि लोग बुराई से बच जाएँ। मुत्तकी वो शख्स है जिसके दिल में खौफ खुदा पैदा हो जाए और वो कुफर, शिर्क और अल्लाह की नाफरमानी से बच जाए। और युहदिसु लहुम ज़िक्रा, या लोगों में इस कुरान के जरिए नसीहत की बात ही आ जाए। पहले गुजर चुका है वक़द आतैनाका मिन लदुन्ना ज़िक्रा, हमने अपनी तरफ से आपको एक मुकम्मल नसीहत नामा अता फरमाया है। तो यहाँ भी फरमाया कि एक मजमून को मुख्तलिफ उनवानात से बार बार बयान करने का मकसद ये है कि लोग इसके जरिए नसीहत हासिल कर लें और फिर इसके अहकाम पर अमल करके दुनिया और आखिरत दोनों जगह सुरखरू हो जाएं। इस कुरान पाक को नाजिल करने वाली जात कौन है? फरमाया फतअल्लाहुल मलिकुल हक, वो तो अल्लाह ताला की बुलंद बाला जात है जो सच्चे बादशाह है, और उसी अल्लाह ने ये अजीम शान किताब नाजिल फरमाई है जो तकवा और नसीहत का जरिया है। हदीस शरीफ में आता है कि जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कुरान पाक का कोई हिस्सा लेकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको जल्दी जल्दी पढ़ने की कोशिश करते ताकि वो आयात याद हो जाए और उनके भूल जाने का कोई इम्कान बाकी न रहे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वला तअजल बिल कुरआन, आप कुरान के जब्त करने में जल्दी न करें, मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुह, इससे पहले कि आपकी तरफ वही मुकम्मल कर दी जाए। यानी कि आप कुरान को भूल जाने का खतरा महसूस न करें, क्योंकि इसका जब्त और हिफाजत ये हमारी जिम्मेदारी है। और इसी मज़मून को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरत क़यामा में इस तरह बयान फरमाया है ला तुहर्रिक बिही लिसानका लितअजल बिही, आप कुरान को जब्त करने के लिए जबान को जल्दी जल्दी हरकत न दें। इन्ना अलैना जमअहू व कुरआनहू, क्योंकि इसका इकट्ठा करना और पढ़ाना हमारे जिम्मा है।
अल्लाह ताला ने सूरत अल-आला में मजीद तसल्ली देते हुए इरशाद फरमाया, सनुखरिउका फला तंसा, हम आपको ऐसा पढ़ाएंगे कि आप एक हर्फ भी नहीं भूलने पाएंगे। लिहाजा आप इत्मीनान रखें और जल्दी जल्दी याद करने की कोशिश न करें, बल्कि आप इस तरह दुआ करें, वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे परवरदिगार मेरे इल्म में इजाफा फरमा। इल्म अल्लाह ताला की गैर महदूद सिफत है, तो इल्म में इजाफे की हर वक्त दुआ करनी चाहिए। और कुरान पाक के उलूम और मुआरिफ न ख़त्म होने वाले हैं, क्योंकि हदीस शरीफ में भी आता है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तनक़ज़ी अजाइबातुल कुरआन, यानी कुरान की अजाइबात, उलूम मआरिफ और हक़ायक़ व दक़ायक़ कभी ख़त्म नहीं होंगे, और क़यामत तक आने वाले लोग इनसे फैज़ हासिल करते रहेंगे। कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है, और अल्लाह ताला की सिफत गैर महदूद है और ये कभी ख़त्म नहीं हो सकती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जल्दबाजी के सिलसिले में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मिसाल भी बयान फरमा दी, फरमाया, वलक़द अहदना इला आदम मिन क़ब्ल, और अलबत्ता तहकीक, इससे पहले हमने आदम अलैहिस्सलाम की तरफ अहद किया, फनसिया, बस वो भूल गए, वलम नजिद लहू अज़्मा, और हमने उनमें पुख्तगी न पाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अहद किया था कि जन्नत में रहो, जहाँ से जी चाहे जो जी चाहे खाओ, मगर एक ख़ास दरख्त के करीब न जाना, सूरत बकरा में है, वला तक़रबा हाज़िही शजरा, मगर वो भूल गए और दरख्त के करीब चले गए और ममनुआ दरख्त का फल भी चख लिया। तो इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जल्दी करने से यहाँ पर मना फरमाया गया। हदीस शरीफ में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए तो उनकी औलाद भी भूलती है, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान मुबारक है कि आहिस्तगी खुदाए रहमान की तरफ से है और जल्दबाजी शैतान की तरफ से है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए क्योंकि इस काम में नियत और इरादे को कोई दखल नहीं था, मगर इसके बावजूद भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आजमाइश में डाल दिया, क्योंकि बड़े लोगों के लिए मामूली सी बात भी बड़े इम्तिहान का बायस बन जाती है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो सबसे पहले इंसान और अल्लाह के ज़ीशान नबी थे, लिहाजा मामूली सी लग़्ज़िश से उन पर आजमाइश आ गई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम याद करने में जल्दबाजी से मना फरमाया, और साथ ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मिसाल भी बयान फरमाई कि वो भी इसी जल्दबाजी की वजह से भूल गए, जो कि बे एहतियाती का नतीजा था। तो यहाँ पर ये बात समझाई गई कि जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से बाज़ औक़ात इंसान को निदामत और शर्मिंदगी उठाना पड़ती है। وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين।